घरेलू उपाय में आपका स्वागत है। ड्राई स्किन से निजात पाने के लिए कुछ ऐसे ही खास टिप्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि घर पे बनाए जा सकते हैं या घरेलू तरीके से किया जा सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। मौसम में बदलाव के कारण अक्सर लोगों की स्किन ड्राई और रूखी हो जाती है। अगर इसकी सही समय पर देखभाल ना की जाए तो स्किन कई तरह से खराब हो सकती है। स्किन ड्राई होने से चेहरे पर झुर्रियाँ जल्दी पड़ती हैं और आप उम्र से पहले ही बूढ़े दिख सकते हैं। ऐसे में स्किन का ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। मार्केट में हालांकि ऐसे बहुत से प्रोडक्ट्स मिलते हैं जो रूखी त्वचा को सॉफ्ट बनाने का वादा करते हैं, लेकिन इनके कई साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। अगर आप चाहें तो कुछ होममेड फेस पैक से अपने स्किन को रूखेपन से निजात दिला सकते हैं। सबसे पहले खीरे के रस में 1 चम्मच चीनी मिलाएं। इस पेस्ट को कुछ देर फ्रीज में रखें और चेहरे पर तथा गर्दन पर लगाएं। फिर 10 मिनट बाद धो लें। इससे त्वचा का रूखापन दूर हो जाएगा। केला, एक पका हुआ केला, 1 चम्मच शहद और थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लेकर मिक्स कर लें। अब इस मिश्रण को चेहरे और गर्दन पर लगाएं। 10 मिनट बाद ताजे पानी से धो लें। दही और गुलाब जल, 1 कटोरे में थोड़ी सी दही, शहद, गुलाब जल और गुलाब की पत्तियां मिलाकर पीस लें। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं और 10-15 मिनट बाद धो लें। तरबूज, ड्राई स्किन से छुटकारा पाने के लिए खीरा, तरबूज, दही और मिल्क पाउडर को मिलाकर पेस्ट बना लें। फिर 15 मिनट लगा रहने के बाद इसे सादे पानी से धो लें। मलाई और नींबू, दूध की मलाई और नींबू के रस कि कुछ बूंदें मिलाकर चेहरे पर लगाएं। फिर 5-10 मिनट बाद सादे पानी से धो लें। आपका चेहरा ग्लो करने लगेगा और आपकी ड्राई स्किन, जो स्किन पे जो ड्राइनेस थी वो खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप भी इन टिप्स को जरूर अपनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाय को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे भी इसी तरह महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो आपको मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।